देखो ये एनालॉजी का सवाल बड़ा ही अच्छा सवाल है, इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पर सी और ई, फिर यहाँ 70 है, डी और ई, फिर इनमें से कौन सा ऑप्शन आएगा। ठीक है, देखो अगर हम इनकी बात करें, सी की लेटर की, सी का लेटर कितना होता है 3, और ई के लेटर की बात करें तो यहाँ कितना होता है 5। अब यहाँ 3 है या 5 है, अगर इन दोनों का गुणा करेंगे तो 15 हो जाएगा, और 15 से 70 कैसे आएगा, नहीं आ पाएगा। अगर हम इन दोनों को इकट्ठा लिख दें, इन दोनों को इकट्ठा लिख दें, यानी कि 35 और इसमें गुणा 2 कर दें तो कितना हो जाएगा 70। ऐसे इसको कर लें, इसका अंक डिजिट कितना है 4, इसका अंक डिजिट कितना है 5। अगर इन दोनों को इकट्ठा लिख दो, यानी कि 45 और इसमें 2 का गुणा कर दो तो आ जाएगा 90, यानी कि ऑप्शन नंबर ए।